बिल्कुल भी बर्फ़ नहीं, और एक तरफ से आप देखिए कितना हैवी बर्फ़। कुदरत के नज़ारे, इसे कहते हैं कुदरत के नज़ारे। ये देखिए एक तरफ से बर्फ़ से लदा पूरा पहाड़ पूरी वाइट चादर से, और एक तरफ से देखेंगे तो नंगा पर्वत, गंजी पहाड़ी। सो ऑसम। और उसके बीच में अपने भैया लोग और हम ट्रैक पे पहुंच गए ऑलमोस्ट। ब्यूटीफुल, गजब का व्यू। 2 मार्च 2022।